इस वीडियो में अल्लाह की कुदरत का नज़ारा देख सकते हैं कि किस तरह से ये मुर्गा, जो कि एक बेजुबान जानवर है, अल्लाह का जिक्र कर रहा है और अल्लाह अल्लाह बोल रहा है। सुभान अल्लाह, हर एक चीज़ का मालिक सिर्फ अल्लाह है, जिसने हर एक चीज़ को बनाया। तो कमेंट में अल्लाहु अकबर ज़रूर लिखें।